अरे भाई, इन तीन गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी चोरी की है? चलो आओ देखते हैं आज उस गाड़ी का कचूमर बनेगा। लगता है यही वो गाड़ी है जो चोरी की है, लेकिन इसको देखने से पहले दोस्तों हनुमान जी के फोटो को एक लाइक करके सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दो। और हाँ, कमेंट में जय हनुमान लिखना ना भूलना। हाँ तो दोस्तों यही गाड़ी चोरी की थी।